अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद इब्राहिम और आप देख रहे हैं बुनियादी इलेक्ट्रॉनिक्स। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि हमारे पास एक मोबाइल है इन्फिनिक्स का X609। तो इसको जो मसला है वो ये है कि ये चार्जिंग नहीं करता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका चार्जिंग जैक जो है उसको रिप्लेस करेंगे हम। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसकी हम बैग उतार लेंगे, उसके बाद ये वाला हिस्सा चार्जिंग वाला है इसको उतार लेंगे। बस इसको उतार के हमने अलग कर लेना है, जैक को उतार लेना है। उसके बाद ये वाला हिस्सा निकाल लेना है, इसको अलग कर लेना है हमने। तो ये इसका जैक जो है वो आ चुका है। तो अब हम इसको यहाँ से उतारेंगे। तो अब हम इस पर थोड़ी सी पेस्ट लगाएंगे ताकि जैक को उखाड़ने में आसानी हो। तो अब हम इसको हीट गन की मदद से उखाड़ लेंगे यहाँ से। जैसे कि आप देख रहे हैं, जैक को मैंने बआसानी उखाड़ लिया यहाँ से। तो अब हम इस पर नया जैक लगा देंगे, ये वाला। तो इसको सबसे पहले हम सोल्ड कर लेंगे। पैड्स को अच्छी तरह से सोल्ड कर लेना है हमने। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने इसका जो चार्जिंग जैक का है इसके पैड्स सभी पैड्स को ठीक तरह से सोल्ड कर लिया है। तो अब हम इसको यहाँ पर लगा देंगे इसके बोर्ड पर हीट गन की मदद से। इसको अगर आप चाहें तो सोल्डर आयरन की मदद से भी लगा सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, जैक को मैंने अभी इसमें लगा दिया है ठीक तरह से। तो अब हम इसको जो वाले पॉइंट इन सभी को सोल्ड कर लेंगे। तो अब हम इसको यहाँ पर इसमें फिटिंग कर देंगे इसकी और चेक करेंगे। भाजी तो काय ना करते ना खोते भाजी करते ना खोते। तो दोस्तों, अब हम इसको चार्जिंग पर लगाकर चेक करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, मोबाइल हमारा चार्जिंग पर लग चुका है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और
जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी अन्य लेटेस्ट वीडियो